नमामि आयुर्वेद। प्रिय दर्शकों, आजकल सभी को खांसी, जुकाम, कफ, कोल्ड, फ्लू इत्यादि के लक्षण आ रहे हैं। अगर आप भी इनसे पीड़ित हैं तो आज का यह सरल उपाय आपके लिए है। इसके लिए आपको सीतोपलादी चूर्ण 5 ग्राम अर्थात 1 चम्मच की मात्रा में और टंकन भस्म 100 मिलीग्राम या 1 चुटकी भर मात्रा में सुबह और शाम के खाने के 2 घंटा पश्चात दूध के साथ लगातार 3 से 5 दिन तक सेवन करना होगा। इस प्रकार के सेवन से आपको निश्चित रूप से लाभ की प्राप्ति होगी। लेकिन अगर आपको लाभ की प्राप्ति ना हो तो आप किसी अच्छे आयुर्वेदिक चिकित्सक से परामर्श लें। धन्यवाद।